दोस्ती करना कुछ क्षण बाद मुरझा जाते हैं, दोस्ती करना है तो कांटों से करो, चुभने के बाद भी याद आते हैं, चुभने के बाद भी याद आते हैं, है ना। तो दोस्ती करना है तो कांटों से करो। पांडवों को कितने दुख दिए गए, लाक्षागृह में जलाया गया, वनवास भेजा गया, अज्ञातवास दिया गया, लेकिन उसके बाद भी कृष्ण का साथ नहीं छोड़ा, भगवान कृष्ण पर विश्वास नहीं छोड़ा। महाभारत का युद्ध होने जा रहा था, सेनाओं का बंटवारा हो रहा था। एक तरफ भगवान कृष्ण खड़े हुए थे, एक तरफ अर्जुन खड़े हुए थे, एक तरफ कौरवों की सेना थी, एक तरफ पांडवों की सेना थी। उस समय भगवान कृष्ण ने एक बात कही, बोले मेरा एक संकल्प है, मैं युद्ध में रहूंगा, लेकिन युद्ध में मैं निहत्थे युद्ध करूंगा, बिना अस्त्र शस्त्र के युद्ध करूंगा, युद्ध भूमि में कोई अस्त्र शस्त्र धारण नहीं करूंगा। और कल अभी मैं शयन करूंगा, कल प्रातः काल जब मैं जागूंगा तो जो मेरे सामने सबसे पहले खड़ा होगा, जो मेरे सामने सबसे पहले आएगा, मैं उसी के साथ में युद्ध करूंगा, मैं उसकी तरफ से युद्ध लड़ूंगा। दूसरा दिन हुआ, दूसरा दिन होते ही सबसे पहले पहुंचा दुर्योधन। दुर्योधन जाकर के भगवान के सिरहाने खड़ा हो गया। अर्जुन गए, अर्जुन जाकर के भगवान के चरणों के पास बैठ गए। भगवान के नेत्र जैसे ही खुले, देखा अर्जुन सामने। भगवान ने कहा अर्जुन तुम? दुर्योधन बोला प्रभु पहले मैं आया हूं। भगवान ने कहा पर मेरे सामने तो अर्जुन था, पर चलो कोई बात नहीं, तुम कहते हो, पर मेरी शर्त को स्वीकार करना। एक तरफ मेरी पूरी नारायणी सेना रहेगी, दूसरी तरफ सिर्फ मैं युद्ध लड़ूंगा, और मैं जिस तरफ से युद्ध लड़ूंगा उस तरफ से मैं निहत्थे युद्ध लड़ूंगा। जैसे ही कहा, दुर्योधन ने कहा अकेले कृष्ण, वो भी निहत्थे, तो कृष्ण को लेकर के क्या करेंगे? एक काम करते हैं, हम नारायणी सेना को ले जाते हैं। पर नारायणी सेना को तो ले गए, लेकिन गाड़ी तो आपकी बहुत अच्छी है, खूब लाखों की गाड़ी है, करोड़ों की गाड़ी है, पर ड्राइवर है ही नहीं। तो बिना ड्राइवर की गाड़ी चल सकती है क्या? नहीं चल सकती। नारायणी सेना तो पूरी चली गई, लेकिन कृष्ण को तो छोड़ ही गए। पर भगवान कृष्ण ने अर्जुन की तरफ से युद्ध लड़ा। जब दुर्योधन नारायणी सेना को लेकर के चला गया, तो भगवान कृष्ण ने अर्जुन से कहा अर्जुन सुनो, हार निश्चित है तेरी, दास हो गया उदास। हार निश्चित है तेरी, दास हो गया उदास। माखन तो दुर्योधन ले गया, केवल छाछ बची तेरे पास।